तो देखिए, अगर आप एक्सेसिवली लाउड नॉइज सुनते हैं ईयरफोन्स एंड हेडफोन्स के थ्रू, तो हमारे कान में जो छोटे हेयर सेल्स होते हैं, इन्हें इनर ईयर सेल्स बोलते हैं, जो कि एक्सेसिवली वाइब्रेट करने की वजह से लॉन्ग रन में इनका ब्रेकडाउन और डेथ तक होने का चांस रहता है। एंड वंस डैमेज दे कैन नॉट रीजनरेट, लीडिंग टू परमानेंट हियरिंग लॉस। साथ ही साथ अगर ऐसा परमानेंट या लॉन्ग रन में होता रहे, इट कैन लीड टू टिनाइटस, यानी कि अ कांस्टेंट रिंगिंग इन द ईयर्स।